हाँ भाई लोग, कैसे हैं भाई लोग। आपने YouTube में बहुत सारे फनी वीडियोस, कॉमेडी वीडियोस या फिर रोस्टिंग वीडियोस जैसे कि कैरी मिनाटी, तो कैसे हैं आप। तो वो कैरी मिनाटी का जो वीडियोस होता है या फिर कोई भी रोस्टिंग चैनल्स, फनी वीडियोस, कॉमेडी वीडियोस बहुत सारे YouTube में भरा पड़ा है। आपने नोटिस किया होगा जो कॉमेडी वीडियोस, फनी वीडियोस होता है उसका बैकग्राउंड में तरह तरह का फनी कॉमेडी म्यूजिक्स, जो कॉमेडी म्यूजिक्स यूज़ करते हैं। हम लोग सोचते हैं जो ये लोग ये म्यूजिक को कहाँ से लाता है यार, हमें भी चाहिए। छोटे छोटे 5 सेकंड 10 सेकंड का कोई मुक्का या फिर कोई अलग अलग साउंड्स, फनी साउंड्स जो होता है, चांटा मारने का मतलब बहुत तरह तरह का साउंड है। आपने देखा होगा बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स लोग अपना वीडियोस में, फनी वीडियोस में यूज़ करते हैं और हम लोग देखते हैं तो अच्छा लगता है। हम लोग ये सोचते हैं काश ये जो साउंड है वो हमारे पास भी होता है, इस तरह का साउंड। ये लोग कहाँ से लाता है, कहाँ से डाउनलोड करते हैं। तो भाई मैं ये सभी साउंड आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। आपको जितना भी साउंड आपको बड़े बड़े यूट्यूबर लोग यूज़ करते हैं वो सभी साउंड आपको यहाँ पे मिल जाएगा, बहुत ही आसानी से, सिंपल से आपको मिल जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार भाई लोग, औरा पार्टी चैनल में आप सभी को दिल से बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो चलिए औरा बोल के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भाई आपको सबसे पहले ये जो एप्लीकेशन है इसको डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर में जाइए, सर्च कीजिए मैं साउंड देखिए, नहीं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमने इसको पहले से डाउनलोड करके रखे हैं। देखिए 4.6 इसका रिव्यू है और काफ़ी बहुत सारे भाई लोगों ने इसको डाउनलोड करके रखे हैं। तो चलिए सिंपल इसको ओपन करते हैं। ओपन करते ही देखिए आपको इसके अंदर बहुत तरह तरह का आपको जैसे कि नाम दिया गया है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऑल है, तो यहाँ पे आपको बहुत तरह तरह का नाम दिया गया है। आप इसको डाउनलोड करके चेक कर लीजिए। मैं सिंपल आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ। देखिए जैसा आपको थोड़ा साउंड चाहिए आप उस तरह का देखिए म्यूजिक। मैं थोड़ा माइक को यहाँ पे लेता हूँ, आपको अच्छे से सुनाई देगा। यहाँ पे मैं रख दिया है माइक को, आप लेता हूँ। ओके देखिए The recommended amount of detonated wham I should have to. ये जो बटन है ना, रुकिए, ये जो बटन है ये देखिए भाई, ये जो बटन है ना, ये वाला बटन, इसका पूरा प्रेस कर देंगे तो ये स्टॉप हो जाएगा। भाई इसका अंदर आपको हर तरह का साउंड मिलता है। आपको जैसा साउंड पसंद है आप उस साउंड को यूज़ कर सकते हैं। देखिए मतलब मैं आपको सब तो नहीं, देखिए कौन सा वाला दिखाऊं। And we're going to continue to fill every crack and every hole. Tactical nuke incoming! भाई ये बटन का प्रेस करते ही आपका ये बंद हो जाएगा। तो आप इस तरह से बंद कर सकते हैं। मैं आपको वीडियो में सब जितना साउंड है मैं आपको नहीं सुना सकता। ओके भाई, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो भाई आप इसको डाउनलोड कीजिए और इसका अंदर आपको ख़त्म नहीं कर पाओगे भाई। इतना सारा म्यूजिक, इतना सारा इसका अंदर इंस्ट्रूमेंटल सॉन्ग है, आप दिन निकल जाएगा। जो भी आपको, जैसे कि ये वाला मुझे पसंद है तो मैं इसको इस तरह प्रेस करता हूँ। प्रेस करते ही यहाँ पे आपको सेव टू डिवाइस, आप यहाँ से देख सकते हैं
आप ये इसको कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ से, मतलब कंट्रोल का मतलब आप इसको शेयर कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, ऐड द प्लेलिस्ट, सॉरी। तो जैसा मर्जी आपको इसके अंदर हर तरह का साउंड मिलता है, ख़त्म नहीं कर पाओगे भाई। जो भी मर्जी है आप जाइए इस्तेमाल कीजिए आराम से। इतना सारा साउंड है यार, कुछ ज़्यादा ही साउंड है इसके अंदर। तो जो देखिए आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, डायरेक्ट यहाँ पे सर्च कर सकते हैं जिस तरह का आपको साउंड चाहिए। नहीं तो आप ले लीजिए, कितना सारा है, ख़त्म कर नहीं पाओगे भाई। इतना सारा साउंड आपको इसके अंदर मिलता है। भाई एक मिनट अभी जो मैंने आपको ये साउंड्स दिखाए, आपका मन में सवाल होगा जो भाई ये जितना भी साउंड आपने दिखाया है, ये अगर हमने अपना वीडियो में यूज़ किया तो कॉपीराइट तो नहीं आ जाएगा, कोई भी क्लेम या फिर कुछ तो नहीं आएगा। तो भाई देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर्स लोग इस तरह का साउंड को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो लोग का वीडियो में कोई भी कॉपीराइट नहीं आता है। और मैंने भी बहुत सारे इसमें साउंड को लेके मेरा बहुत सारे वीडियोस में मैंने यूज़ किया है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं आया है। आपको पता लगाना है तो मेरा प्लेलिस्ट में जाइए। मैंने बहुत सारे पहले फनी कॉमेडी एंटरटेनमेंट वीडियोस बनाता था, उसमें मैं इस तरह का साउंड को ऐड करता हूं, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप इसको पूरा निश्चिंत होकर इस्तेमाल कीजिए, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा भाई। ये क्योंकि ये बहुत छोटे छोटे टोन्स है, तो इसमें कॉपीराइट कहाँ से आएगा, क्योंकि बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर्स लोग इसको आराम से इस्तेमाल करते हैं। तो आप भी पूरा बिंदास इसको जितना मर्जी आप इस्तेमाल कीजिए। और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कर दीजिए। आपका जितना भी फ्रेंड है, जितने भी दोस्त है, सबको ये वीडियो शेयर कर दीजिए। और जो भी क्वेश्चन है आपको, जो भी सवाल है, नीचे कमेंट में कीजिए। जो भी आपका क्वेश्चन है, आपको किस रिलेटेड वीडियो चाहिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी बटन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन आएगा। क्योंकि मैं रोज ही न्यू इंटरेस्टिंग वीडियोस आप ही का हेल्प करने के लिए यहाँ पे वीडियो डालते रहता हूँ। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।